दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर हम इन सारे क्रैकर की टेस्टिंग करने वाले हैं, इन सब की टेस्टिंग दिखाने वाला हूँ। इन सारे की टेस्टिंग मैं आज बताऊंगा। तो अगर आपने अभी तक इनका स्टेस का वीडियो नहीं देखा है तो स्टेस का वीडियो जाके देख लीजिए, चैनल पर डला हुआ है या फिर लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा मैं आपको, जहाँ जाकर देख लीजिए स्टेस का वीडियो। वहाँ पर इनकी मैंने प्राइस भी बताई है। तो बिना किसी देरी के इस वीडियो को जल्दी से स्टार्ट करते हैं। चलिए टेस्टिंग देखते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले इस टाइगर बॉम्ब को जलाते हैं। कैसा है ये? काफी चलिए इस रॉकेट को जलाते हैं। छोटा वाला रॉकेट है। ठीक ठाक ही था। चलिए दोस्तों इस टू साउंड को जलाते हैं। रद्दी था, नीचे ही फट गया। चलिए दोस्तों इस लड़ी को जलाते हैं। किस तरह की फटती है लड़ी? चलिए दोस्तों इस जंपर क्रैकर को जलाते हैं। काफी मस्त फटता है ये वाला क्रैकर। देखते हैं किस तरह का कमाल करता है। काफी मस्त था। चलिए दोस्तों तो अब इस चटर पटर को चलाते हैं। काफी मस्त। कॉक ब्रांड की चक्री को चलाते हैं। चलिए इस स्काई शॉट को चलाते हैं। देखते कैसा पड़ता है। चलिए सुतली बम को जलाते हैं। काफी बढ़िया जल रही है दोस्तों। चलिए इसको यहाँ रख देता हूँ। चलिए इस छोटी वाली चक्री को चलाते हैं इस छोटे हैंडर से। तो छोटा पैकेट बड़ा धमाका। चलिए इस अनार को चलाते हैं। काफी बढ़िया उजाला हुआ दोस्तों इसमें। बटर को चलाते हैं। ये भी काफी मस्त चली दोस्तों। चलिए दोस्तों इस दमदार सुतली को चलाते हैं। काफी तेज फटेगा। सांप की गोली इसको जलाते हैं फुलझड़ी की सहायता से। बजाइए तो पेंसिल को चलाते हैं कॉक ब्रांड की।
12 शॉट स्काई शॉट को जलाते हैं।